हेलो एवरीवन। तो कैसे हैं आप सभी लोग? आप सभी का मेरे चैनल पे बहुत बहुत स्वागत है। चलिए आज हम अपने आज के टॉपिक के बारे में बात करते हैं। आज का टॉपिक हमारा है के। आज हम साउंड करेंगे के का। बिना कोई टाइम वेस्ट करते हुए चलते हैं अपनी क्लास की तरफ। तो आज का हमारा टॉपिक है के। व्हाट इज द साउंड ऑफ के? के का साउंड क्या होगा? के का साउंड है क। मेरे साथ बोलेंगे के क, के क। चलिए पिक्चर्स की तरफ चलते हैं। फर्स्ट वन इज काइट। मेरे साथ रिपीट करेंगे के क काइट, के क काइट। नेक्स्ट वन इज कीवी। व्हाट इज कीवी? कीवी क्या होती है? कीवी एक टाइप का फ्रूट है जो हमें सारी बीमारियों से दूर रखता है। चलिए के क कीवी, के क कीवी। वेरी नाइस। चलिए नेक्स्ट पिक्चर की तरफ। व्हाट इज दिस? की। इट इज कॉल्ड की। के क की। की क्या होती है? की हम चाबी को बोलते हैं। चाबी जो होती है उसे इंग्लिश में की बोला जाता है। मेरे साथ रिपीट करेंगे के क की, के क की। नेक्स्ट वन इज किंग। वेरी गुड। नेक्स्ट के क किंग, के क किंग। चलिए एक बार क्विक रिवाइज करते हैं। के क काइट, के क कीवी, के क की, के क किंग। वेरी गुड। अच्छे से पढ़ें, अच्छे से रिवाइज करें। नहीं समझ में आता रिपीट में वीडियो चलाएं और रिपीट में देखें। अगर आपको और भी वीडियोस का लिंक चाहिए तो मैं उसका लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में प्रोवाइड करूंगी। अगर आपको मेरी वीडियोस पसंद आती